मैं डॉक्टर तलहा साद, विभाग अध्यक्ष एवं प्राध्यापक, बुंदेलखंड गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज सागर में टीबी एवं चेस्ट विभाग में पदस्थ हूँ। आज विश्व टीबी दिवस के अवसर पे आप सभी लोगों से कामना करना चाहता हूँ कि इस टीबी की बीमारी से हम सब मिल करके लड़ें और इस टीबी की बीमारी को ज़रूर से ज़रूर हम ख़त्म करने में कामयाब हो जाएंगे। मेरा आप सबसे निवेदन है कि आसपास आपके अगर कोई भी मरीज हो तो आप उसको प्रोत्साहित करें कि वो अपनी पूरी की पूरी कोर्स अच्छे से ईमानदारी से लग करके दवाइयों का कंप्लीट करे। किसी भी कीमत पे दवाई बीच कोर्स में ना छोड़े। टीबी हारेगा, देश जीतेगा। धन्यवाद। अनुरोध करती हूँ कि आज विश्व क्षय दिवस है और टीबी मरीजों से मैं बार बार अनुरोध करती हूँ कि आप लोग समय से दवाइयाँ खाएं जो सरकारी अस्पतालों में आप सबको मिलती हैं और समय से आके ही दिखाएं। आपको आज विश्व क्षय दिवस है और इस विश्व क्षय दिवस पे आज हम पूरे देश में इस क्षय दिवस के बारे में जगह जगह प्रोग्राम कर रहे हैं। वो सिर्फ इसलिए कि हम लोगों को जागरूक कर सकें एक ऐसी बीमारी के लिए जिससे कि बहुत नुकसान हो रहा है हमारे देश का। जन भागीदारी जो है, पीपल्स पार्टिसिपेशन, वो बहुत इम्पॉर्टेंट है और एक लोगों के कोऑपरेशन के साथ में एक निक्षय मित्रों का आर्थिक सहयोग लेने के लिए भी एक अभियान चलाया है और उनका मुख्य उद्देश्य ये है कि हमें टीबी को हराना है, देश को जिताना है। हो सकता है पेरिफेरल न्यूरोपैथी सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट कॉज इथैम्ब्यूटॉल है और जैसा कि हम लोगों ने बात किया कि पैराडॉक्सिन देने की जरूरत होती है। एक बार पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो गया है तो 100 मिलीग्राम पर डे से दें और अगर नहीं रिस्पॉन्ड कर रहा है तो 200 मिलीग्राम पर डे इंक्रीज कर सकते हैं डोज। ओटोटॉक्सिसिटी और हियरिंग लॉस, अमाइनोग्लाइकोसाइड्स उसके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और ऑप्टिक न्यूराइटिस जैसा हम लोगों ने बात किया कि इथैम्ब्यूटॉल जो है वो उसके लिए बहुत ज्यादा कल्प्रिट है। इम्यून नेफ्रोटॉक्सिसिटी, ये नेफ्रोटॉक्सिसिटी खास करके राइफेम्पिसिन की वजह से होता है और राइफेम्पिसिन जब आप एक बार दवाई रोक करके फिर से दोबारा स्टार्ट कर रहे होते हैं उन वाले कंडीशंस में होने की संभावना ज्यादा होती है। आर्थ्रेल्जिया और आर्थराइटिस ये जो है हाइपरयूरिसीमिया पैराजेनामाइड की वजह से हो रहा होता है और ये हाइपरग्लाइसीमिया भी करा सकता है और हाइपोग्लाइसीमिया भी हो सकता है एटीटी की दवाइयों की वजह से। तो ये ध्यान देने वाली बात है। हाइपोथायराइडिज्म और स्यूडोमेम्ब्रेनस कोलाइटिस के बारे में हम लोगों ने बात किया और गायनेकोमेस्टिया भी जो है आइसोनियाजिड और राइफेम्पिसिन और एथियोनामाइड की वजह से हो सकता है। ये फर्स्ट लाइन वाली ही दवाइयां हैं आईएनएच और राइफेम्पिसिन। सो इनके साइड इफेक्ट्स मालूम होने चाहिए क्योंकि ये पेशेंट्स काफ़ी ज़्यादा हैं ऐसे। और खास करके ये जो लास्ट क्यूटी प्रोलॉन्गेशन है ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो गया है क्योंकि जो सेकेंड लाइन की दवाई है, अब जैसा कि आप सभी लोग जानते रहे होंगे कि सेकेंड लाइन की दवाई एक बार एनडीआर की दवाई जो शुरू होती है वो 24 महीने के लिए होती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं रह गया है। अब सेकेंड लाइन की दवाई मात्र 9 से 11 महीने में ही समाप्त हो जाती है, सिर्फ 9 से 11 महीने। और ये संभव हो पाया है बेडाक्विलीन नाम की एक नई दवाई की वजह से, उसके बारे में भी अभी देख लेंगे। लेकिन बेडाक्विलीन का एक बहुत बड़ा साइड इफेक्ट है यही क्यूटी प्रोलॉन्गेशन। सो उसके लिए ईसीजी जो है वो हम लोगों को 15 डेज पे कराते रहने की जरूरत हो रही होती है। ये बेसलाइन कुछ जांचें हो रही होती है, एलएफटी, आरएफटी, कंप्लीट ब्लड काउंट, ब्लड ग्लूकोज, सेरम यूरिक एसिड, सेरम इलेक्ट्रोलाइट्स और थायराइड फंक्शंस, ये सब देखने की जरूरत होती है। खास करके जो ऑप्थेल्मोलॉजिकल एग्जामिनेशन है, छोटा बच्चा है तो 1.5 महीने में जरूर से इसको कराने की जरूरत हो रही होती है। और कुछ एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशंस होते हैं जैसा कि अगर एआरटी एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट अगर चल रहा है तो उसमें आप देखेंगे कि राइफेम्पिसिन को साइक्लोनाविर और राइटोनाविर के साथ नहीं देना है और कुछ एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं। ये जो एडवर्स ड्रग रिएक्शंस अगर एक बार हो चुका है तो किस तरह से उसको रीइंट्रोडक्शन करने की जरूरत हो रही होती है वो देखने की जरूरत होती है और किस तरह से पहले सीक्वेंशियल बेस में स्टेप वाइज दवाइयों के डोज बढ़ाने की जरूरत हो रही होती है। प्रेगनेंसी में कुछ लोगों के मन में भ्रम रहा करता है कि अगर दवाइयाँ उनको दे सकते हैं कि नहीं। फर्स्ट लाइन की जो दवाई है आईएनएच, राइफेम्पिसिन, आइसोनियाजिड और इथैम्ब्यूटॉल, ये चारों दवाइयाँ बिल्कुल सेफ हैं और ब्रेस्ट फीडिंग भी करा सकते हैं, बिल्कुल सेफ है। लेकिन जो ट्यूबरकुलर मदर रहा करती हैं और जो उनको नई